हेलो यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सभी। आशा करती हूँ कि अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों, कुछ लोग बोलते हैं कि यूट्यूब पर वीडियो बनाने से कुछ नहीं होता है। मतलब ये जब तक पूरा फैमिली मिलकर नहीं बनाता है। दोस्तों, अगर कोई नहीं आना चाहेगा वीडियो में तो हम उसको ज़बरदस्ती तो लाएंगे नहीं खींच के। तो क्या आप लोग हमें पसंद नहीं करते हैं? लाइक, शेयर, कमेंट कुछ नहीं करते हैं? प्लीज़ अगर हमें आप लोग लाइक करते हैं, हमारे वीडियो को देखते हैं, तो हमें लाल दिल भेजें, और जो लोग नहीं पसंद करते हैं वो लोग काला दिल भेजें। इससे हमें ये तो पता चलेगा कौन हमें पसंद करता है, हमारी वीडियो देखता है, कौन नहीं देखता है। हम लोग भी मेहनत करते हैं यूट्यूब पर। ये बड़े बड़े यूट्यूबर को तो आप बहुत ज़्यादा सारा कमेंट करेंगे, लाइक करेंगे, और छोटे यूट्यूबर को आप लोग आगे नहीं बढ़ा सकते हैं। ऐसा मत करिए प्लीज़। आप लोग हमारे चैनल को भी ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए।